કારણ કે ગત વર્ષોમાં જે કોંગ્રેસની હાલત જે ગુજરાતમાં છે એ હાલતને લઈ અને એમણે ચિંતા વ્યક્ત કરી હતી અને કેવા નેતાઓ જે છે કેવા સિનિયર લીડરો જે છે કાર્યકર્તાઓ જે છે એ ભાજપની સાથે રહી અને નુકસાન પહોંચાડી રહ્યા છે એવા નેતાઓને સીધે સીધો બહારનો દરવાજો બતાવો કે શું કરવું એ માટે એમને જે આ મિટિંગના અંદર જે કહ્યું એ તમે સાંભળો ગુજરાતને કોંગ્રેસ પાર્ટી કો અમારા ઓરિજિનલ નેતૃત્વ દીધા और उस नेतृत्व ने हमें सोचने का तरीका लड़ने का तरीका जीने का तरीका दिया तीस साल हो गए हम यहाँ सरकार में नहीं है और जब भी मैं आता हूं तो डिस्कशन 2017, 2012, 2007, 2022, 2027, मगर सवाल चुनाव का नहीं जब तक जो हमारी जिम्मेदारी है उसको जब तक हम पूरा नहीं करेंगे गुजरात की जनता हमें चुनाव नहीं जिताएगी जिस दिन हमने अपनी जिम्मेदारी पूरी कर दी उस दिन मैं आपको गारंटी करके कहता हूं कि गुजरात के सारे के सारे लोग कांग्रेस पार्टी को अपना समर्थन दे दी गुजरात रास्ता देखना चाहती है मैं डर के नहीं बोल रहा हूं मैं शर्मा के नहीं बोल रहा हूं मगर मैं आपके सामने ये बात रखना चाहता हूं कि चाहे हमारे कार्यकर्ता हो चाहे राहुल गांधी हो चाहे हमारे जनरल सेक्रेटरी हो चाहे हमारे पीसीसी प्रेसिडेंट हो हम गुजरात को रास्ता नहीं दिखा पा रहे हैं गुजरात की जो लीडरशिप है उसमें दो तरीके के लोग हैं डिविजन है एक है जो जनता के साथ खड़ा है और जिसके दिल में कांग्रेस पार्टी की विचारधारा है और दूसरा है जो जनता से कटा हुआ है और उसमें से आधे बीजेपी से मिले हैं जीतने हारने की बात छोड़ दो बस जो हमारे लीडर हैं अगर उनका यहां हाथ ऐसे कटे तो उसमें से कांग्रेस का खून निकलना चाहिए और संगठन का कंट्रोल उन लोगों के हाथ में जाना चाहिए जैसे ही हम ये करेंगे तूफान जैसे गुजरात की जनता हमारे संगठन में आने की कोशिश करेगी और हमें उनके लिए दरवाजे खोलने पड़ेंगे ये हमारा प्रोजेक्ट दो साल का नहीं है तीन साल का नहीं है ये हमारा प्रोजेक्ट पचास साल का है कांग्रेस पार्टी की विचारधारा जो सचमुच में गुजरात की विचारधारा है जो आपने हमें सिखाया है जो गांधी जी ने हमें सिखाया है जो सरदार पटेल जी ने हमें सिखाया है वही हमने गुजरात में करना है हमारे नेताओं को और मैं इसमें अपने आप को भी जोड़ रहा हूं अपने आप को भी जोड़ रहा हूं हमारे नेताओं को गुजरात की जनता के बीच में घर में जाना पड़ेगा उनकी आवाज सुननी पड़ेगी आप हमसे चाहते क्या हो हम आपके लिए क्या कर सकते हैं हम आपकी शिक्षा के लिए स्वास्थ्य के लिए बिजनेस के लिए भविष्य के लिए क्या कर सकते हैं बताइए जरा कांग्रेस पक्ष नेता राहुल गांधी आ संबोधन कर रहा था आने ने क्या एवो संदेशों दीदो कि कांग्रेस आना समय में अंदर बैठी करी हे તો આવા પાંચ પંદર નેતાઓ જે છે જે કાર્યકર્તાઓ જે છે કાઢી મૂકવા પડે તો કાઢી વાંધો સંકોચ રાખવામાં આવશે નહીં અને આવા જે કાર્યકર્તાઓને બહારનો રસ્તો દેખાડી દેવો જોઈએ એવું એમણે કીધું અને જો આવું જ કરવામાં આવશે તો જ લોકો અને જે વેપારીઓ જે છે લોકો છે એ કોંગ્રેસના ઉપર ભરોસો મૂકશે અને આવનાર સમયના અંદર કોંગ્રેસનું ઉજ્જવળ ભવિષ્ય દેખાશે એવું એમને કહ્યું આ પ્રકારના અહેવાલો અને સમાચારો સાથે ફરી મળીશું ત્યાં સુધી ધમદાર સાથે જોડાયેલા રહેશો નમસ્કાર